नमस्कार, यू आर वेलकम टू हेल्थ केयर विद एक्यूप्रेशर। अभी इन दिनों में सर्दी जुकाम का सीज़न चल रहा है। उनके ट्रीटमेंट के लिए हमें क्या करना चाहिए, ये एक्यूप्रेशर थेरेपी से हम लोग आपको बताने जा रहा हूँ मैं। आप देखिएगा, पहले सबसे असर जो पहला होता है वो नाकों में होता है। अगर नाक में जब इन्फेक्शंस हो जाते हैं तो हमारा शरीर से पानी, हमारा नाक से पानी बहना शुरू होता है। तो नाक से पानी बहने को रोकने के लिए आप यहाँ से दोनों अंगुल लीजिएगा, यहाँ से टच कीजिएगा और यहाँ से उसको मसाज करिएगा। लाइक दैट वे मसाज करिएगा, आपका धीरे धीरे नाक खुलना शुरू हो जाएगा और नाकों से आपको आराम मिलने लगेगा। दैट्स ओके। आफ्टर दैट ये अंगुली लीजिएगा, इसके 3 पॉइंट्स आते हैं, इन तीनों को यहाँ नाकों पे लगाइएगा और यहाँ से इनको मसाज करिएगा। ये 20 सेकंड से 30 सेकंड से मसाज करना है। फिर ये राइट साइड से लीजिएगा, फिर यहाँ से इनको मसाज कीजिएगा। यहाँ से खोलने के आंखों पे असर होने वाला जो साइनस का असर है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा। नाक को फिर इस तरह से स्वच्छ करिएगा और इस तरह से करिएगा। आफ्टर दैट अंगूठा लीजिएगा, इस अंगूठे को हेड के ऊपर या आज्ञा चक्र जो हमारा आता है उसके ऊपर लीजिएगा और यहाँ से हल्के हल्के मसाज कीजिएगा। समझ में आ रहा है आपको? आप यहाँ से इसको मसाज करिएगा। आफ्टर दैट हमारे फिंगर टिप्स के ऊपर साइनस के पॉइंट दिए होते हैं, वो रिफ्लेक्स पॉइंट है। अब इस तरह से इसको यहाँ से आप देखिए, इस तरह से प्रेशर दीजिएगा। अप्लाई द प्रेशर ऑन फिंगर टिप्स एंड यू मे अप्लाई द प्रेशर ऑन टोज। तो आफ्टर दैट इसके बाद में हमारे हाथों पर वे वेब्स, अंगूठा और अंगुली के बीच में वेब्स बनाई हुई होती है, इस वेब्स के ऊपर भी हल्का हल्का प्रेशर अप्लाई करें। थम्स के ऊपर ये लीजिएगा, ये जो पोर्शन आ रहा है दिस पॉइंट, इसके ऊपर धीरे धीरे इसको रोटेट करें। यहाँ से जो पॉइंट दर्दीला पॉइंट होता है, जो ट्रिगर पॉइंट्स आता है, उसको भी आप इसको प्रेशर करें, प्रेशराइज करें तो जाए, धीरे धीरे जाके आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। आफ्टर दैट ये अंगुलियाँ लीजिएगा, इस अंगुलियों को दिस पॉइंट, यहाँ पर भी आप इसको इस तरह से प्रेशर दें। फिर राइट हैंड में भी इसको यहाँ से प्रेशर अप्लाई करें। साइनस का असर टॉन्सिल्स पे भी होता है, तो टॉन्सिल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें टॉन्सिल्स के ऊपर प्रेशर देना होता है, जो इस पैर का यहाँ से आता है। और गर्दन के पीछे में भी हमारे पॉइंट्स आते हैं, तो उनको भी अप्लाई करें आप, like that. You pressurize these points like that way. And these points, एक खोपड़ी हमारी होती है, इसके ऊपर यहाँ बढ़ती है, इसके ऊपर भी यहाँ से धीरे धीरे प्रेशराइज करना शुरू करें। जैसे जैसे प्रेशर देंगे आपका सर हल्का होगा और जुकाम धीरे धीरे ठीक होता जाएगा। ये राइट साइड से किया, अब लेफ्ट साइड से भी करें। आफ्टर दैट फिंगर टिप्स को इस तरह से लें और यहाँ से ये प्रेशराइज करें। दैट्स ओके।
रेस्पिरेशन सिस्टम से प्रोटेक्ट करने के लिए जो इन्फेक्शंस आता है, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमें इस बार साइनस के पार्ट्स और टॉन्सिल्स दिए गए हैं, इसका भी उपचार करें। और जब इससे आराम नहीं आ पाता है तो डॉक्टर की सहायता ज़रूर लें, क्योंकि इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करने के लिए, बचाने के लिए हमें डॉक्टर की सहायता लेना आवश्यक होता है। अन्यथा क्या होता है, हमें ब्रोंकाइटिस, अस्थमा और निमोनिया जैसी शिकायतें होने की डर रहता है। डेट्स ओके, धन्यवाद।